हमारे गांव में पानी बरसा है 4 दिन से लगातार बच रहा है। ये देखो हमारी नदी कैसी हो गई है, पूरी भर गई है। ये मैं जूम करके दिखाऊं तुम्हें। ये देखो, ये देखो, ये पब्लिक है, देखो, ये देखो। ये देखो सब पब्लिक है इधर। ये देखो, ये कमालपुर के लोग हैं इधर। देखो कितनी पब्लिक देख रही है भाई। इतनी तेज पानी आया था, देखो बाढ़ के मारे भांग कितनी तेज चल रहा है नदी। उधर वो पुल पार पल्लंग जो पुल के पार खड़े हैं वो लोग कमालपुर के हैं। और जो इधर जितनी पब्लिक देख रही है वो सब नदी में गई है भाई। पहली बार इतनी बारिश हुई है जो आज नदी भर गई। और जो पुल था, जो पुल आपने देखा, ये पुल तो पूरा नया था, अभी नया बनाया इसी साल में। और बाढ़ आई, बाढ़ ने एक ही फेरा में ख़त्म कर दिया। पानी देख रहे हो कितनी तेज़ चल रहा है, उफान मार रहा है पानी उफान मार रहा है। और पुल तो पल्ले पार रह गया। नया पुल बना था इसी साल, अभी ज़्यादा दिन भी नहीं हुए। और देखो पब्लिक देखो कितनी आई है देखने के लिए। नहीं, पहला पानी गिरा था ऐसा, पूरी नदी भर गई है, कितनी तेज़ चल रही है। और जो सब मट्टी को काट रही है, जो मट्टी के ऊपर लोग खड़े हैं, जो मट्टी को काट रही है, मट्टी सब गिर जाती है नीचे को। वो तो समय होते ही लोग पीछे हट जाते हैं, तब बच जाते हैं, वरना एक कर तो चला जाएगा। और काई भी सब सफा हो जाएगी, इससे यही फ़ायदा होगा, काई भी सब सफा हो जाएगी। मट्टी सब कट के रोड की रेड बन गई। पुल अभी नया बना था, पुल को भी ज़्यादा दिन नहीं हुआ, अभी इसी साल में पुल बना था। देख रहे हो कितनी तेज़ चल रहा है पानी भाई। इतनी तेज़ बारिश हो रही थी, क्या बताऊँ तुम्हें। देखो बारिश, देखो पानी, देखो कितनी तेज़ उफान मार रहा है। उफान कुंडा बन गया इनमें बहुत गहरा। और काई तो सब सफा हो जाएगी अब की। भाई इतनी सारी पब्लिक देख रही है, देखो जी। और मट्टी सब कट के रोड की ढेर लगी है। पुल में 8 गोला है, 8 गोला भर के चलना है, कहता है। जय भोले शंकर न काटा लगे कंकर। देखो काई सब सफा होती जा रही है। पानी इतनी स्पीड में चल रहा है, कोई अगर गिर भी जाए तब भी वो भी नहीं रुकेगा, वो भी पल्ले पार जाएगी। और तेज ही रहो, पानी और तेज जाई बहन लग रही डाम खोल दो। देख रहे हो कितनी तेज लहर चल रही है भाई। इतनी तेज लहर चल रही है, हम भी पीछे हटे थे। मट्टी सब खोखली हो रही है, सब पानी मट्टी को खोखला करते जा रहा है। झरने की तरह पानी गिर रहा है। उधर के लोग देख रहे हैं इधर कैसे आए, इस पार कैसे आए, पर उधर के उधर ही रह गए, इधर के इधर ही रहे। बहुत सारे लोग देखने आए। मैं तो आया था, मैं सोच रहा था इधर मेला आके देखा तो नदी पूरी भरी पड़ी थी। बारिश 3 दिन लगातार बारिश हुई है भाई। 3 दिन का असर दिख रहा है। देखो ये बंदा ये अपनी चरी के लिए थोड़ा बहुत इंतजाम कर रहा है, सोच रहा है काई इकट्ठी करके काई पे चरी धर के फिर इस पार ले आऊँ। वो ही काई इकट्ठी कर रहा है चरी धरने के लिए, अपनी चारा लेके आया था भैंसियों के लिए। और बारिश देखो कितनी तेज़ हो रही है, अभी भी बारिश हो रही है। इतनी तेज़ बारिश हो रही है, हम छाता के नीचे हैं यार। बिजार आ रहा है, पता नहीं भाई बिजार को क्या होगा, ऐसे नदी पार कर पाएगा या रिलेगा। नदी पार कर लेगा भाई, आप ही बताइए। ओ भाई गया,
देख रहे हो किस तरीके से बाजार जा रहा है, बताओ जी। तो फिर भी इतना भारी बाजार कहाँ रुक रहा है जाके निकल आया। ये तो फिर भी बाजार, अगर कोई इंसान चला गया तो वो पलंग रुकेगा जाके कम से कम 1-2 किलोमीटर। बाजार भी सोचता होगा भाई अब नहीं जाऊंगा दोहरा के इस नदी में। ये बंदा चरी इस पार लेके आएगा, पता नहीं जे कहाँ रुकेगा। देख रहे हो बारिश कितनी तेज हो रही है, इतनी तेज बारिश हो रही है, पूरा बंदा भीग गया। देखो उधर के लोग भी छाता लगाए हुए हैं। एयरटेल वाला उधर है, एयरटेल वाला सिम खोला था, वो भी सोच रहा था इधर आने के लिए, पर वो भी नहीं आ पाया, वो भी लौट गया बेचारा। अरे मेरे पेड़ गिर गए सब, सजुदावार देख सब गिर गए। और ये बंदा अपनी चरी लाने के लिए तैयारी कर रहा है, इस पार आके रहेगा। वीडियो हमारी यहीं तक थी, थैंक यू।